ये क्राउन की 32 इंच की एंड्रॉयड टीवी है जिसका साउंड आ रहा है लेकिन चित्र नहीं आ रहा है इसमें, नो पिक्चर। इसको आज हम ठीक करेंगे। ये पहले स्पीकर का कनेक्शन हटा लेते हैं हम। अब ये बैकलाइट में वोल्टेज जा रहा है कि नहीं चेक कर लेते हैं। ये प्रॉपर वोल्टेज जा रहे हैं। अब बैकलाइट के वोल्टेज भी ओके है। अब हम इसके बैकलाइट चेक करेंगे, एलईडी स्ट्रिप चेक करेंगे। स्क्रू ओपन कर लेते हैं पहले तो। सारे स्क्रू ओपन करने के बाद हम इसका कवर हटा देंगे। ये रिमोट सेंसर और लाइट वाला हटा देते हैं हम। इसको हटाने के बाद हम इसका एलवीडीएस केबल हटा देंगे। अब ये डिस्प्ले के पैनल को हम निकालेंगे, तो इसमें टेपिंग है पहले, तो टेपिंग हटा देंगे। कहीं और कट ना लगे इस हिसाब से काटेंगे इसको। अभी हम ये इसकी फ्रेम निकाल लेते हैं, फ्रेम को हटा देंगे। ये क्राउन की एलईडी है 32 इंच की। इसको बहुत ध्यान से हटाना है, नहीं तो ये टूट जाएगा। अब ये डिस्प्ले हटा देते हैं हम, ये ऊपर का, इसको भी ध्यान से हटाना है। और ऐसे प्लेन जगह पे रखना है इसको। हम इसको एलईडी के बॉक्स के ऊपर ही रखेंगे, दूसरे बॉक्स के ऊपर। ये इसको अच्छे से पकड़ कर इसको रख देते हैं। ये अब हम इसकी फिल्म हटाएंगे। ये फोकस फिल्म है, इसके पीछे बैकलाइट होता है। इसके लिए हमको पहले स्क्रू निकालना पड़ेगा इसके। यहाँ पे फ्रेम कसा हुआ रहता है। सारे स्क्रू खोलने के बाद हम इसके फ्रेम को हटा देंगे। फोकस फिल्म निकालने के बाद हम इसके बैकलाइट को चेक करेंगे। अब फ्रेम हटाने के बाद ये जो फोकस वाला है पेपर, इसके ऊपर भी नट कसे हुए रहते हैं, स्क्रू कसे हुए रहते हैं। इसको हटा देंगे हम, सारे स्क्रू निकाल लेंगे। इसमें 18 एलईडी लगी रहती है। एक एलईडी 3 वोल्ट की है। ये लगभग 54 वोल्ट की होती है। 45 लेके 64 वोल्ट में ऑपरेट हो जाती है। ये एलईडी हम चेक करेंगे। एलईडी स्ट्रिप को बाद में बदलेंगे, पहले इसको चेक करेंगे। इसमें से एक खराब है लेकिन हम तीनों बदल देंगे। ये अब एलईडी में वोल्टेज लगा के चेक कर रही है। लास्ट वाली हमारी एलईडी खराब है, ये प्रॉपर उतनी नहीं है, बाद में ख़राब हो जाती है, इसलिए हम इसको भी चेंज कर देंगे, तीनों को चेंज कर देंगे। ये सीरीज में लगी होती है तीनों एलईडी।
अब हम इसको दूसरी जगह ले जाते हैं इधर अंदर में, और यहाँ हम बदल देते हैं इसको। ये इसको अच्छे से टेपिंग कर दिया है डबल साइड टेप लगाकर। अब हम इसके कनेक्शन कर देते हैं। इसे कनेक्शन करने के बाद हम पावर ऑन कर देंगे, तो पावर ऑन होने पर ये एलईडी हमारी जलने लगी है, रोशनी देने लगी है, अच्छा ब्राइटनेस है। अब हम इसके प्रॉपर वोल्टेज चेक कर लेंगे। ये लगभग 64 वोल्ट आ रहे हैं। ये सेटिंग मेनू में जाके इसको वोल्टेज थोड़ा हम कम कर देंगे प्रॉपर। अभी इसकी फिल्म बंद करके हम फिल्म लगा देंगे इसकी। ये फोकस के लिए है, और ये एलईडी बराबर मैच नहीं हो रही है, तो इसके जो होल है इसको हम आयरन की सहायता से कट कर लेंगे। पहले इसके स्क्रू कस लेते हैं, उसके बाद ये आयरन की सहायता से सारे इसको होल बना लेंगे, ताकि ये प्रॉपर एलईडी इस होल में आ जाए और हमारा फोकस भी अच्छा रहे। ये सारे होल कर देते। होल करने के बाद ये थोड़ा मैं बड़े होल कर रहा हूँ। ये सारे होल होने के बाद हम इसको थोड़ी बहुत टेपिंग कर देंगे और इसके ऊपर फिल्म लगा देंगे। फिल्म लगाने के बाद फिर इसके ऊपर डिस्प्ले लगाएंगे। ये फिल्म को अच्छे से लगाना है हमको। इसके लॉक होते हैं, लॉक प्रॉपर लगाना है। लॉक लगाने के बाद आप इसका फ्रेम कस देंगे। फ्रेम को कसने के बाद फिर इसके ऊपर डिस्प्ले लगाएंगे। ये प्रॉपर कस दिया है। अब ये इसके ऊपर डिस्प्ले रख दिया है हमने। अब डिस्प्ले रखने के बाद डिस्प्ले ठीक से रखना है, थोड़ा भी टेपर या बेंड नहीं होना चाहिए, नहीं तो हमारा डिस्प्ले क्रैक हो जाएगा। अब हम इसको चेक कर लेते हैं पलटा के, एक बार इसको पावर ऑन करके। अब ये मेन लीड लगा के पावर ऑन करेंगे हम। ये स्विच से ऑन करेंगे इसको। ये हमारा ऑन हो गया है, बैकलाइट भी जल गया है, रोशनी देने लग गया है। ये देखो क्राउन का लोगो भी आ गया है इसमें। ये एक एंड्रॉयड टीवी है। अभी लोगो हटने के बाद ये एंड्रॉयड लिखा रहा है। थैंक्स फॉर वॉचिंग दोस्तों।